हेलो एवरीवन। तो आज हमारा देवांश पता है कहाँ जा रहा है? देवांश कहाँ जा रहे हो आज? तो आज हम देवांश के चाचू के हाउस जा रहे हैं। देवांश का मन है गन्नू अक्कू से मिलने के लिए, तो चलते हैं हम अपने गन्नू के हाउस चलते हैं और वहाँ पर उसको बहुत सारी मिठाइयाँ देते हैं। तो हमारे ब्लॉग पे बने। हम कल जा नहीं पाए क्योंकि पूजा में हम इतना लेट हो गए थे, बज गए थे 10:30। फिर टाइम भी बहुत कम था। फिर हमने पूजा भी करी, रील्स भी बनाई, मुझे ब्लॉग्स भी बनाने थे और बहुत सारा एंजॉय भी करा। तो हमने सोचा हम कल चलेंगे। तो आज हम जा रहे हैं गन्नू अक्कू को सरप्राइज़ देने और मैंने बच्चों के लिए ली है चॉकलेट। तो अब हम बैठ गए हैं रिक्शे में और देवा भी जाने के लिए है रेडी। आप कितना एक्साइटेड हो? हम गन्ना के हाउस आ गए। देवा बहुत खुश है, हम गन्ना के हाउस आ गए। और देवा आपको कैसा लग रहा है? इधर आओ, इधर तो आओ। तो हमारा देवा बहुत खुश है अक्कू से मिलके। मैं भी बहुत खुश हूँ अक्कू से मिलके। अब हम अक्कू के साथ हैप्पी दिवाली बनाएंगे, है ना अक्कू? पहले अक्कू ना थोड़ी बीमार सी लगी थी और मेरे को देख के तो एनर्जी आ गई। तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करते रहे, शेयर करते रहे। ये अक्कू की नानी है, ये अक्कू की नानी है और ये है गन्नू अक्कू की नानी। तो हम गन्नू की नानी से भी मिले। गन्नू की नानी बहुत खुश थी। देवांश की चाची गई है नीचे और ये है अक्कू का हाउस। अक्कू कैसा लग रहा है आपको? अच्छा। ताई जी से मिलके कैसा लग रहा है? अच्छा। मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। देखो तुझे कैसा लग रहा है? तुम्हें कैसा लग रहा है अक्कू से मिलके? ये तो अच्छा। चलो नीचे करके नीचे कर। हाँ। ये है देवांश के चाचू का हाउस। चलो अब चलते हैं खाने के लिए। हेलो एवरीवन। तो आज हम अपने देवर के घर आए हैं और ये हमें मैडम बना के खिला रही है क्या? मटन। आज मटन पार्टी कर रही है हमारी। तो भैया भूख लग रही है, वो लग रही है जल्दी से हमारी पेट पूजा करने के लिए जल्दी जल्दी खाना बना रही है। और इनका घर देखो कितना सुंदर है। तो हम इनके न्यू घर में आए हैं दिवाली मनाने के लिए। और हमारे गन्ना का कैसा लगा है? गन्ना ताई से मिलके। हाँ, ये इनका घर है। भैया हम तो भूल ही गए। आओ मैं आपको बैकग्राउंड बाहर का दिखाती हूँ। देखो कितना सुंदर है ना।